सब्सक्राइब करिए लर्न फॉर एग्जाम चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए एजुकेशनल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। Welcome to Learn for Exam. My name is Gurpreet Singh. In this, we will talk about how to prepare for reading comprehension for CAT exam. In this video, I will not cover the para jumbles and the para completion. It's in the verbal ability part. So if you want, I can make a video for that as well. So comment down below. Okay, so let's start. This is about us. If you want to read, you can just pause the video. On every Sunday at 10 p.m. in the night, I will be live on YouTube. So if you have any query regarding your MBA preparation, you are most welcome to join the live session. So now let's start. First of all, as you know in the title as well, I mentioned how to solve the problem of the reading twice. Okay, so majorly the problems with the like right now with the student is they read twice. Okay, so दो बार पढ़ते हैं एक ही लाइन को. For example, अगर आप इंग्लिश मूवी देख सी वी आर नॉट दैट काइंड ऑफ लाइक राइट नाउ इन दैट पोजीशन जिनको इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती हो. ओके, अभी हम उस पोजीशन में हैं जिनको सभी इंग्लिश आती है. दे नो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ हाउ, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ व्हेन, सब पता है. ठीक है, कुछ ही वर्ड्स होंगे जिनका मतलब नहीं पता होगा, वो कैब के हायर वर्ड्स होते हैं. सो दैट इज़ कॉमन विद एवरीवन. बट नॉर्मल उनको सब पता होता है कि अगर वो रीड करेंगे तो उनको सब समझ आएगा. ऑलराइट. सो बट प्रॉब्लम क्या रहती है, हम उस समय इतने अटेंटिव नहीं होते हैं कि हम उसको दोबारा पढ़ते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आप अगर एक मूवी देख रहे हो लाइक इंग्लिश मूवी एंड आपको उसके साथ सब टाइटल आते हैं, क्या आप सब टाइटल को बार बार रिवाइंड करके पढ़ते हो? नहीं, आप एक बार ही पढ़ते हो जाता है कि हाँ उसने यही बोला था, ये लिखा भी हुआ है. ठीक है, यू आर गुड टू गो. बट जैसे ही आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते हो, आप एक लाइन पढ़ते हो, आपको लगता है यार समझ नहीं आया, पूरा दोबारा से पढ़ लेता हूँ. बिकॉज आपके पास एक तो कॉन्फिडेंस की कमी है, दूसरा अटेंटिवनेस. अब कुछ लोग कहते हैं मेरे दिमाग में गाने बजने लग जाते हैं. आई डोंट नो हाउ इट्स पॉसिबल, बट कहते हैं मेरे दिमाग में गाने लग जाते बिकॉज आपके अटेंटिवनेस ही नहीं है टूवर्ड्स योर एग्ज़ाम, टूवर्ड्स योर जो आप काम कर रहे हो उस समय. ठीक है, सो प्लीज़ फोकस करो अपने दिमाग को उसी चीज़ पे जो आप पढ़ रहे हो. ठीक है, ताकि आपको टाइम ना लगे, क्योंकि आप जितनी बार लाइक दोबारा पढ़ोगे, इफ़ यू डूइंग दिस थिंग लाइक रीडिंग ट्वाइस, यू आर वेस्टिंग योर टाइम. दैट्स इट. कभी भी आप आरसी नहीं कर पाओगे. ठीक है, सो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, वी विल टॉक अबाउट दैट एज वेल इन द एंड. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी परफॉर्मेंस किस पे डिपेंड करती है? योर लाइक परफॉर्मेंस डिपेंड्स ऑन योर एबिलिटी टू कॉम्प्रीहेंड द पैसेज. कि आप जो आपके पास पैसेज है उसको कैसे कॉम्प्रीहेंड कर पा रहे हो, कैसे आप उसको समझ पा रहे हो. आप अच्छे से समझ पाए जो आपको पैसेज दिया होता है इतना बड़ा सा, जिसके अंदर सेवरल लाइक पैराग्राफ्स होते हैं, ABCD पैराग्राफ्स होते हैं. ठीक है, लाइक दैट. और इसके ऊपर कॉमन मिस्टेक्स एंड विल एक और वीडियो बनाऊंगा इसके बाद में, वो भी ज़रूर देख लेना. कॉमन मिस्टेक्स वी डू इन दी रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन. ओके, सो वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी आपके लिए. एंड अब इसकी वजह से क्या होता है कि आप एसिमुलेट नहीं कर पाते. व्हाट इज़ द क्रक्स, लाइक पैसेज का क्रक्स क्या है? पैसेज एसिमुलेट का मतलब ऐसे होता है कि आपको अच्छे से समझना, उस चीज़ को बहुत ही अच्छे से जान जाना. आप अच्छे से समझ नहीं पाते कि मेन चीज़ क्या थी पैसेज की, वो क्या बोलना क्या चाह रहा था ऑथर. ठीक है, सो उसके लिए आप प्रैक्टिस कहाँ से कर सकते हो इस चीज़ के लिए? आई रिक्वेस्ट यू टू रीड दी हिंदू के पैसेजेस आप पढ़ सकते हो, दी आर्टिकल्स जो आते हैं. ठीक है, और जो गार्जियन होती है, ठीक है, वो, या फिर आप न्यूयॉर्क टाइम्स पढ़ सकते हो. ठीक है, इन तीनों में से आप कुछ भी चाहो तो वो पढ़ सकते हो. एंड इन तीनों में से ही मेजरली आपके जो लाइक आरसीज आती हैं, इन तीनों में से ही आती हैं. ओके, मोस्ट ऑफ द टाइम्स. ओके, सो अब इसमें से पढ़ के करना क्या है उसके बारे में डिस्कस करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, आफ्टर लाइक रीडिंग ईच पैराग्राफ, ट्राई टू नोट डाउन. आपको कुछ पॉइंट्स बनाने. लेट्स से आपने एक पैसेज होता है इतना बड़ा, मैंने जैसे पीछे लिखा था, उसमें आपने ए पैराग्राफ पढ़ा. सो आपको ये लिखना है कि इसमें पैराग्राफ को लाइक नोट डाउन आपको ये करना है द पर्पस द पैराग्राफ सर्व्स इन द पैसेज की. फॉर एग्जाम्पल, एक स्टोरी होती है, कोई भी एक लेट्स से XYZ की स्टोरी है. अब स्टार्टिंग में XYZ का क्या लिखा होता है? हमें सबको पता है इंट्रो लिखा होगा XYZ का, बिकॉज उसके बारे में हमारे को बताया जाएगा कि वो अच्छा इंसान है कि बुरा इंसान है, कैसा दिखता है, एंड ऑल दैट स्टफ. तभी तो हमें स्टोरी आगे समझ आएगी. ठीक है, सो वी ऑलवेज नो कि स्टार्टिंग के अंदर स्टोरी के अंदर हमेशा इंट्रो दिया होता है. सो यू नो कि उस पैराग्राफ की अहमियत क्या थी, ये आपको समझ आ गया. वो क्यों इंक्लूड किया गया, उसका सर्व लाइक वो क्या है, इस पैसेज को क्या सर्व करता है पहला पैराग्राफ. सो यू नो कि वो इंट्रो के लिए है. ठीक है, सो एक ऐसा वर्ड लिख सकते हो या फिर एक लाइन लिख सकते हो. ठीक है, मेजरली बहुत बड़ा पैराग्राफ है पहला ही, तो आप उसके लिए 2 लाइनें देख सकते हो बस, उससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं होती है.
So first is, after reading each paragraph, try to note down the purpose the paragraph serves in the passages. Okay, now the second point is, which is the biggest point, analyze why the author has included the paragraph in the passage. कि उसने ये जो पैसेज के अंदर पैराग्राफ जो घुसाया है ए, ये क्यों घुसाया, उसको ज़रूरत ही क्या थी? राम को इंट्रोड्यूस करने की, XYZ को इंट्रोड्यूस करने की क्या ज़रूरत थी? क्या आगे ये नीड थी इसकी? एंड हाउ द पैराग्राफ इज़ लिंक्ड टू द सेंट्रल आइडिया दैट द ऑथर टेंड्स टू कन्वे. अब हर एक पैराग्राफ का एक सेंट्रल आइडिया होता है, एक पैसेज का. ठीक है, पैसेज का मतलब होता है पूरा. ठीक है, पैराग्राफ का मतलब होता है उसके पार्ट्स को पैराग्राफ बोलते हैं. ठीक है, अगर अभी तक समझ नहीं आ रहा कि पैसेज क्या और पैराग्राफ क्या है. ओके, सो आपको पैराग्राफ को उसने कैसे लिंक किया सेंट्रल आइडिया से, ये ढूंढना बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर आपने ये ढूंढ लिया, आपको पैराग्राफ पैसेज पूरा समझ आ जाएगा. ठीक है, अब इसके बाद आपके पॉइंट आता है मेजरली कि आप इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हो. प्लीज़ मेक श्योर जब भी आप कोई आर्टिकल पढ़ रहे हो, ठीक है, जैसे जैसे भी कोई भी आर्टिकल पढ़ते हो, आई विल सजेस्ट कि मैंने वीडियो भी बनाई थी कि लास्ट के 2 मंथ्स में 8 थिंग्स टू डू, जो 10 या 11 थिंग्स टू डू वाली, तो उसके अंदर आप मैंने को बोला था कि 30 मिनट्स, एटलीस्ट 30 मिनट्स तो रीडिंग करो. तो 30 मिनट्स में जो आप पढ़ रहे हो, प्लीज़ उसका एक आपको बनाना होगा ऐसे ही. ठीक है, एक इंट्रो, फिर उसके बाद ऐसे सब कुछ उसका बनाना पड़ेगा आपको, तब भी आपके मार्क्स आ पाएंगे. ठीक है, तभी आप अपनी RC को इम्प्रूव कर पाओगे. आपको ऐसे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और आपको हर बारी एक पैराग्राफ करने के बाद ये देखना होगा कि आप दोबारा रीड ट्वाइस तो नहीं कर रहे उस चीज़ को. आपने दोबारा इस बारी कितनी, क्योंकि आपको खुद से पता होता है कि आपने इस लाइन को दोबारा पढ़ा कि नहीं पढ़ा. ठीक है, सो अगर आप इस वीडियो पे आए हो तो मतलब आप दोबारा पढ़ते ही हो, तभी आप इस वीडियो को देख रहे हो. ओके, सो प्लीज़ मेक श्योर इसी तरीके से सॉल्व हो सकता है, और विद इन लाइक आपका 10 डेज़ में सारा कुछ साफ हो जाएगा. आप दोबारा पढ़ना छोड़ दोगे, आपके पास इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा. ऑल राइट, नाउ लाइक अगर इसको आप ढंग से करोगे तो इससे होगा क्या, इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड हाउ पैसेजेस आर बिल्ट, कैसे बनाए जाते हैं पैसेजेस, आपको ये समझ आएगा. एंड दिस इन टर्न कैन हेल्प वाइल आंसरिंग द क्वेश्चन सच एज, आपको सेंट्रल थीम वाले आंसर्स क्वेश्चन का आंसर करना आ जाएगा. प्राइमरी पर्पस क्या है उसका आंसर करना आ जाएगा. पर्पस ऑफ द इंक्लूजन ऑफ अ पैराग्राफ एंड उसके लाइक्स, ये सब कुछ आपको आंसर करना आ जाएगा. ठीक है, सो अगर इसको फॉलो करोगे तो आपको सेंट्रल आइडिया क्या है वो ईजिली पता लगेगा, पर्पस क्या है वो ईजिली पता लगेगा. ठीक है, और वो पैराग्राफ क्यों लिखा गया वो ईजिली पता लग जाएगा. इससे आपको काफ़ी सारी हेल्प हो जाएगी. ठीक है, बट इस ट्रिक को आपको करना पड़ेगा. दिस इज़ द ओनली वे टू सॉल्व द रीडिंग ट्वाइस प्रॉब्लम. ठीक है, जो कि मेजरली आज के डेट में बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ है. ऑल राइट, एंड वी आर स्टार्टिंग विद द कैट कोर्स एज वेल. ठीक है, कैट का RC कोर्स जो आ रहा है वो कंफर्म हो गया, 5 अक्टूबर को आ रहा है. इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, सो यू कैन जस्ट गो and enroll now. And we have different courses as well. Special course every Sunday, 10 rupees class, जिसकी नोटिफिकेशन हर फ्राइडे को आ जाती है. You can join. NMAT Snap crash course going to start from the 1st of October for 2018, and plus MBA 2019 1st of October. एंड जो रिक्वेस्ट आ रही थी वो हमने स्टार्ट कर दिया. NMAT Snap full course for 2019 and the CAT full course for 2019 is going to start from the 1st of October. इसकी वीडियो मैं बहुत जल्दी डाल दूंगा. ठीक है, सो डोंट वरी कली. एंड माइका कोर्स इज कमिंग सून, डोंट वरी. एंड द टेस्ट GK कोर्स, बूस्ट कैम्प्स, NMAT LR कोर्स विच जो आज ही कल ही स्टार्ट हुआ था. ठीक है, एंड GK PDF एंड द NMAT vocab कोर्स, दीज ऑल आर गोइंग ऑन. सो अगर आपको किसी में भी इनरोल करना है, यू कैन एनरोल नाउ. ओके, एंड वी हैव द फॉलोइंग टेस्ट सीरीज एज वेल. इन सब के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे. एंड और यू कैन विजिट दी www.instamojo.com/learnforexam1. कुछ ऐसे दिखती है हमारी वेबसाइट. Over there you can pay, and these are the reviews by our past year students who are studying in the top IIMs and the or top MB institutes right now. एंड ये पिछली संडे स्पेशल क्लास का 3 बजे हुई थी उसका रिव्यू, ये 10 बजे जो उससे पहले संडे हुई थी वो उसका रिव्यू, एंड जो NMAT LR कोर्स जो कल ही स्टार्ट हुआ है ये उसका रिव्यू है. यू कैन जस्ट पॉज द वीडियो एंड यू कैन जस्ट रीड योर सेल्फ. ये मैं ही लेता हूँ कोर्स. ठीक है, NMAT स्नैप सितंबर बैच का रिव्यू है, ये अगस्त बैच का रिव्यू है, ये जुलाई बैच का रिव्यू है, जी जून बैच का रिव्यू है. सो यू गेट द आइडिया, एवरी मंथ वी स्टार्ट अ न्यू बैच. ओके, so these are the individual reviews by our students and their scorecards as well. So if you want to read, you can just pause the video and you can just go through it. Okay, and you can connect with me on WhatsApp as well. I hope you have my number till now. If you are new to this channel, please make sure you subscribe to this channel as well, and we provide the books as well, the DLR book, the verbal ability book, the quantitative book, which are specially designed for the NMAT and SNAP. इनको भी ऑर्डर करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है. My number is 79821 39467. All right.
And don't forget to follow us on Facebook, YouTube, Telegram and Instagram. All the links for the social media are in description below. एंड इस पर फॉलो करोगे तो आपको कैब वर्ड्स मिल जाते हैं, इस पर फॉलो करोगे तो आपको जीके मिल जाती है, इस पर फॉलो करोगे तो आपको सारी वीडियोस मिल ही रही हैं जैसे ये वाली, एंड फेसबुक पे करोगे तो इन सब की इन्फॉर्मेशन इकट्ठी यहाँ पे मिल जाती है. ओके, so thanks for watching. Hit the like button if you like this video, share this video with your friends and comment down below if there's a query. Thanks for watching. Have a nice day guys. Bye bye.